हेलो, नमस्ते एंड वेलकम टू माय चैनल। आज मैं आपको हलवाई स्टाइल में एकदम सॉफ्ट मूंग दाल के दही वड़े की रेसिपी बताऊंगी। ये बहुत ही आसान है। आप इसे होली पर या किसी भी फेस्टिवल या पार्टी में बनाएं। ये जल्दी भी बन जाते हैं और सबको पसंद भी आते हैं। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो वड़े बनाने के लिए सबसे पहले एक बाउल में 1 कप धुली मूंग दाल डालें और इसमें 1 बड़ा चम्मच धुली उड़द दाल डालें। उड़द दाल डालने से इसका स्वाद थोड़ा अलग हो जाएगा। अब इनको 4 से 5 बार धो लें और फिर इनको साफ पानी में 2 से 3 घंटे के लिए भिगोकर रख दें। अगर 4 घंटे से ज़्यादा भिगोकर रखेंगे तो जब आप बड़े बनाएंगे तब ये तेल ज़्यादा पिएंगी। अब 2-3 घंटे बाद दाल हमारी अच्छे से सोख हो चुकी है। अब इसमें से सारा पानी निकाल कर दाल को अच्छे से पीस लें। अगर आपको दाल पीसने में थोड़ी दिक्कत आ रही है तो आप इसमें बहुत थोड़ा सा पानी मिलाएं और फिर पीस लें। ये हो चुका है। अब इसको बाउल में ट्रांसफ़र कर लें। अब बड़े सॉफ्ट बनाने के लिए हम इसको फेंट लेंगे। जब हम इस बैटर को फेंटेंगे तभी हमारे वड़े सॉफ्ट बनेंगे। इसको एक ही डायरेक्शन में फेंटें। आप देखेंगे कि इसका कलर भी धीरे धीरे बदलता जा रहा है। ये थोड़ा थोड़ा वाइट होना शुरू हो गया है। थोड़ी देर और फेंटे। मैं इलेक्ट्रिक बीटर का यूज़ कर रही हूँ तो मेरा घोल ये 4 से 5 मिनट में तैयार हो जाएगा। ये हमारे वड़े का घोल फूला फूला तैयार हो गया है। अब इसमें आधा छोटा चम्मच अजवाइन डालें और इसको मिक्स कर लें। अब गैस पर एक तरफ कढ़ाई रखें और वड़े तलने के लिए तेल डालें और आंच को मीडियम फ्लेम पर रखें। अब गैस पर दूसरी साइड एक भगोने में 1.5 लीटर पानी को हल्का गर्म कर लें। इसमें 1.5 छोटा चम्मच नमक डालकर मिक्स करें। पानी बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है, बस हल्का गर्म करना है। हमारा तेल भी गर्म हो गया है। अब हाथों से बैटर के गोले बनाकर तेल में डालें और इन्हें मीडियम से लो फ्लेम पर फ्राई करें। वड़ों को तेज आंच पर ना सेकें। अगर आप तेज आंच पर सेकेंगे तो ये अंदर से कच्चे रह जाएंगे और बाहर से पक जाएंगे। वड़े डालने के आधी मिनट बाद इसको हल्के हल्के से चलाते रहें और 7 से 8 मिनट के लिए इनको फ्राई करें या तब तक फ्राई करें जब तक कि ये गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। वड़े फ्राई हो चुके हैं। इनको तेल से निकालें और हल्के गर्म पानी में डाल दें। अब इसी तरह मैं बाकी बचे बैटर के भी वड़े बना लूँगी और इनको पानी में डाल दूँगी। अगर आप हाथों से वड़े ना बना पाएँ तो आप चम्मच से भी बना सकते हैं। तो ये वड़े पानी में आधे घंटे में फूल जाएंगे। आप देख सकते हैं कि वड़े कितने सॉफ्ट बने हैं। अब आप इन्हें पानी के साथ ही फ्रिज में रख सकते हैं। अब एक कटोरी में गाढ़ी दही लें और उसको फेंट लें। अब इसमें 1 बड़ी चम्मच पिसी चीनी डालें। दही अगर मीठी हो तो कम चीनी डालें। दही आपको ज़्यादा गाढ़ी लगे तो आप इसमें दूध मिला सकते हैं, लेकिन पानी ना मिलाएं। और जब भी सर्व करना हो तब वड़ों को पानी से निकालें और दोनों हाथों के बीच में रखकर प्रेस करें। इनको प्लेट में रखें। ऊपर से दही डालें। चुटकी भर नमक डालें या स्वाद अनुसार नमक डालें। चुटकी भर लाल मिर्च पाउडर डालें। 1-2 चुटकी भुना जीरा पाउडर डालें। अब इसके ऊपर इमली की चटनी डालें और हरे धनिए की चटनी डालें। आप अनार के दाने भी डाल सकते हैं, ये ऑप्शनल है। चाट मसाला डालें और हरा धनिया डालकर सर्व करें। मूंग दाल दही वड़े तैयार हैं। आपको जब भी बनाने हो इन्हें 1-2 दिन पहले भी बनाकर रख सकते हैं और आप इनको फ्रिज में 4 से 5 दिन आराम से स्टोर कर सकते हैं। अगर आपको पार्टी में सर्व करना हो तो इनको सर्व करने से पहले कम से कम 1-2 घंटे के लिए दही में भिगोकर रख दें और फिर परोसें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर करें। थैंक यू।